हेलो फ्रेंड्स, आजिर एही वीडियो रे आमे गोटे कफ सिरप रो विषय रे जानिबा। काश को ठीक करुवा गोटे बेस्ट सिरप रो विषय रे जानिबा। ठीक अछि, जो सिरपटा होची 15 मिनिट भितर तार रिजल्ट देखैबो। जदि आपन को अधिका काश होची ताकू 15 मिनिट भितर ठीक करिवो। जेमति कि आपन एई बोतल रे देखि पारुछंती वर्क विथिन 15 मिनिट्स। तो एही सिरप रो ना होची कपसिल सिरप। आर कंपोजिशन होची डाइफेनिरामिन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट सिरप। तो एटा तीनटा मेडिसिन रु मिसिकी एही सिरपटा तैयारी होची। जेमति कि आपण एठी देखि पारुछंती एटा कफ को, कॉमन कोल्ड, रनिंग नोज, एलर्जिक एही सब को ठीक करिया पे यूज करा हे थाए। तो सब जिंस विषय रे आजिर एही वीडियो रे आमे डिटेल्स रे जानिबा एही सिरप रो विषय रे। ठीक अछि, तो आपण एही सिरप को कपसिल सिरप रो ना रे मेडिसिन स्टोर रे कोनोसी भी मेडिसिन स्टोर रे एही सिरप को आपण किनी पारिबे। तो नेक्स्ट आमे जानि नबा यूज रो विषय रे, को टाइम रे एही सिरप को यूज करा हे थाए ता विषय रे जानिबा। तो एटा जेमति कि मु कहली काश को ठीक करिया पे यूज करा हे थाए। एटा गोटे कफ सिरप। जदि आपण को ड्राई कफ होची किंबा वेट कफ होची, सुखिला काश होची किंबा कंचा काश होची, दुईटा काश को ठीक करिया पे एही सिरप को यूज करा हे थाए। ठीक अछि, किंबा ता सहित आपण कॉमन कोल्ड हेची, ठंडा हे जाईची, नाकरु पानी बोहुची, आंखिरु पानी बोहुची, सेही टाइम रे आपण एही सिरप को यूज करि परिबे। किंबा आपण को छिंको आसुची, नाकरु बहुत पानी बाहरुची, काश होची, सेही टाइम रे आपण यूज करि परिबे। तो जदि आपण को सोर थ्रोट हेची, माने आपण को गले रे हमर जो बेकरे कोन उठे रही जाईची, एमता रहू लागुची, काश आछुची, काश उठौची किंबा किछि बाहरुनी, सेही टाइम रे भी हम बेकरे जोटा कोन उठे रही जाईची, एमता लागुची, पोडिला एमता लागुची, ढोकिला टाइम रे पेन होची। तो ताकू भी ठीक करिया पे एही कपसिल सिरप को यूज करा हे थाए। किंबा आपण को एलर्जिक टाइप रो हे जाईची, आपण कुआडे बुलिया पे जाईतिले, सेठी बहुत अधिका डस्ट थिला, पॉल्यूशन एरियाटा, सेथि पे आपण को एलर्जिक टाइप रो हे जाईची। तो सेही टाइम रे भी एही कपसिल सिरपटा को आपण यूज करि परिबे। तो फ्रेंड्स माने एटा थिला आरो यूज। तो नेक्स्ट हम जानिबा आरो प्राइस रो विषय रे। एही सिरप आपण को 90 रुपीज रे मार्केट रे मिली जिवो। तो नेक्स्ट जानिबा डोज रो विषय रे, केमिति आपण एही सिरप को खाइबे, दिन को केते थरो खाइबे ता विषय रे जानि नबा। तो फ्रेंड्स माने एही सिरप रो एडल्ट डोज होची आपण दिन को 10 ml 2 थरो किंबा 3 थरो खाई सारला परे खाई परिबे, किंबा खाली पेट रे भी खाई परिबे। आ जदि आपण को घरे 10 रु 15 वर्ष प्र छुआ अछि, जदि सेही टाइम रे आपण 5 ml किंबा 7.5 ml दिन को 2 थरो देई परिबे। आउ आरो किछि साइड इफेक्ट न थाए। जदि आपण किछि प्रॉब्लम होला, सिरप यूज करबा बंद करिकि पाखरे थिबा हॉस्पिटल रे जाईकि देखै परिबे। तो फ्रेंड्स माने एटा थिला आजिरो हम वीडियो। जदि वीडियो भल लागिथबो लाइक करिवे, चैनल को सब्सक्राइब करिवे। थैंक यू फॉर वाचिंग।